तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आ गए हैं फिर से एक और चैलेंज के साथ। आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल तो पढ़ लिया होगा कि आज हम करने जा रहे हैं कपिंग चैलेंज। मतलब आज हमें पूरी वीडियो में खांसना ही खांसना है। मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम जब तक की बनाएंगे, जब तक कि मेरे यहाँ से हल्का हल्का दर्द नहीं होने लगेगा, तब तक की इस वीडियो को बनाएंगे, इस चैलेंज को पूरा करेंगे। तो चलो थोड़ा पहले पानी पी लेते हैं क्योंकि गला हल्का सूखा जा रहा है। तो चलो। वेरी डिफिकल्ट चैलेंज है क्योंकि खाती ना भी आए फिर भी खाना है। मेरे वैसे भी पहले से ही गला हल्का बैठा हुआ है। तो यहाँ पे हल्की हल्की सी, हल्का हल्का सा जैसे रियल खांसी में होता है तो लगने लगता है, वैसा हो रहा है हल्का हल्का। क्योंकि मेरा पहले से गला बैठा है इसलिए जल्दी हो गया है, और अगर एकदम ठीक ठाक होते तो ना होता। चलो अभी थोड़ा और कर लेते हैं, 1-2 मिनट तक। ये भी कोई चैलेंज होता है? मुझे तो बहुत हंसी आ रही है, अपने अंदर से ही बहुत हंसी आ रही है। हमने तो इस मेरे माइंड में भी नहीं था कि ये कोई चैलेंज होता है। बट फनी है।
तो कैसी लगी आज की ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। तो बस ज्यादा देर नहीं करेंगे क्योंकि थोड़ी देर सही है, ज्यादा देर नहीं अच्छा लगेगा। तो चलो आज की वीडियो बस यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।